नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से हम सीखने वाले हैं हम किस प्रकार से फ्रिज का वायरिंग करेंगे, वे भी बिल्कुल आसान भाषा में। यानी कि आप इस वीडियो को देखने के बाद फ्रिज का वायरिंग करना सीख जाएंगे। ठीक है दोस्तों, प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और प्यारा सा एक कमेंट भी कर दीजिएगा। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो जो हमारा फ्रिज होता है उसमें मेन उसका कंप्रेसर होता है। तो यहाँ पे हमारा एक कंप्रेसर है। तो दोस्तों, ये जो हमारा कंप्रेसर है, इस कंप्रेसर में 3 टर्मिनल होते हैं। एक कॉमन टर्मिनल, स्टार्टिंग टर्मिनल और रनिंग टर्मिनल। अब ये जो हमारा कंप्रेसर है, इसके अंदर 2 वाइंडिंग किया जाता है। एक तो कॉमन से लाके स्टार्टिंग में कनेक्ट कर दिया जाता है और दूसरा कॉमन टर्मिनल से कनेक्ट करके रनिंग में कनेक्ट कर दिया जाता है। एक तो हमारा होता है स्टार्टिंग वाइंडिंग, दूसरा होता है रनिंग वाइंडिंग। ठीक है दोस्तों, ये जो हमारा कंप्रेसर होता है, इसको स्टार्ट करने के लिए एक रिले की आवश्यकता पड़ती है। यानी कि इस कंप्रेसर को स्टार्ट करने के लिए स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग को शॉर्ट करना पड़ता है, इसलिए एक रिले का उपयोग किया जाता है। ये जो हमारा रिले है, ये क्या करता है, स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग में शॉर्ट कर देता है। इसके बाद जैसे ही हमारा कंप्रेसर स्टार्ट हो जाता है तो स्टार्टिंग वाइंडिंग को ओपन कर देगा। यानी कि स्टार्टिंग वाइंडिंग में जो पावर सप्लाई जाना बंद हो जाएगा और जो हमारा कंप्रेसर होता है वो केवल रनिंग वाइंडिंग पे वर्क करने लगता है। दोस्तों, यानी कि ओवरलोड प्रोटेक्शन होता है। ये क्या करता है, जो हमारा पावर सप्लाई ब्रेक करेगा, ये कब ब्रेक करेगा, जब हमारा कंप्रेसर गर्म हो जाएगा। यदि हमारा कंप्रेसर गर्म हो जाता है तो उस कंडीशन में ओएलपी ऑपरेट करता है, यानी कि पावर सप्लाई को आगे फ्लो नहीं होने देगा। और जैसे ही हमारा कंप्रेसर दोबारा ठंडा हो जाता है तो दोबारा पावर सप्लाई को आगे फ्लो होने देगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपने फ्रिज में ये सभी देखा होगा कि जब फ्रिज के अंदर टेम्परेचर को सेट करते हैं, यानी कि एक लॉटरी स्विच होता है, उसको घुमा के हम टेम्परेचर सेट करते हैं, हमें फ्रिज के अंदर कितना टेम्परेचर को रखना है। ठीक है, तो उसके लिए हम यहाँ पे थर्मोस्टेट का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, जो हमारा थर्मोस्टेट है उसका काम यह है कि यदि फ्रिज के अंदर टेम्परेचर मेंटेन हो जाता है, यानी कि जितना टेम्परेचर फ्रिज के अंदर हमको रखना चाहते हैं उतना ही मेंटेन हो गया, तो उस समय क्या करेगा कि ये थर्मोस्टेट पावर सप्लाई को ब्रेक कर देगा। यानी कि ये थर्मोस्टेट आगे पावर सप्लाई फ्लो नहीं होने देगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे टेम्परेचर सेट करने के लिए यहाँ पे एक नॉक दिया गया है, जिसको हम रोटेट करके टेम्परेचर सेट करते हैं। उसके बाद जैसे ही हमारा फ्रिज के दरवाजे खोलते हैं तो हम देखते हैं कि एक लाइट जल जाती है, यानी कि उसके अंदर एक बल्ब लगा हुआ होता है। अब ये जो बल्ब हमारा है वो हमेशा ग्लो नहीं करती है, ये तब ग्लो करेगा जब हम फ्रिज का गेट ओपन करते हैं। यानी कि एक स्विच लगा होता है, तो यहाँ पे जो स्विच लगा होता है उसको हम बोलते हैं डोर स्विच। कि जैसे ही हम गेट को खोलेंगे तो ये हमारा डोर स्विच है वे ऑपरेट हो जाएगी और ऑपरेट होने के बाद पावर सप्लाई को आगे फ्लो करेगा और जो हमारा बल्ब होगा वो ग्लो हो जाएगी। अब जितना भी पार्ट्स हैं हमारे फ्रिज में होते हैं, इसके अलावा एक प्लग टॉप होता है जिसके द्वारा हम सभी इक्विपमेंट में पावर सप्लाई देते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हमारे सभी पार्ट्स आ चुके हैं। अब हम इसका वायरिंग करना सीखेंगे। तो दोस्तों, पहले बल्ब को वायरिंग करते हैं। बल्ब को वायरिंग करने के लिए दोस्तों हमें डोर स्विच का आवश्यकता पड़ता है। तो डोर स्विच किस फंक्शन में कार्य करता है पहले समझ लेते हैं। जैसे कि दोस्तों, हम जब फ्रिज को गेट खोलते हैं तो हमारा लाइट जलने लगता है, जैसे ही हम फ्रिज का गेट बंद करते हैं तो हमारा लाइट बंद हो जाता है। तो देखिए दोस्तों, ये जो हमारा डोर स्विच है इसमें एक प्लंजर है। जैसे कि हम जब गेट को बंद करते हैं तो प्लंजर दब जाता है, जैसे ही खोलते हैं तो हमारा प्लंजर बाहर आ जाता है और हमारा लाइट जल जाता है। जैसे कि टॉप का हम फेस लेते हैं और फिर ले जाके हम डोर स्विच में कनेक्ट करते हैं और डोर स्विच में कनेक्ट करने के बाद फिर हम बल्ब में ले जाके फेस को देते हैं। और जैसे हम न्यूट्रल का वायरिंग करते हैं दोस्तों, तो फिर ले जाके प्लग का लेफ्ट साइड से लेते हैं और फिर ले जाके बल्ब में कनेक्ट करते हैं। दोस्तों, ये हमारा बल्ब का वायरिंग हो चुका है। जो हमारा कंप्रेसर है इसको हम फेस सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है ऑपरेट करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे जो कंप्रेसर यूज कर रहे हैं सिंगल फेस का कंप्रेसर है।
ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा कंप्रेसर है उसके टर्मिनल का पहचान किस प्रकार से करेंगे और किस प्रकार से इसके कनेक्शन करेंगे, इसके बारे में एक बार समझ लीजिए और उसके बाद उसका कनेक्शन करना सीख लेंगे। दोस्तों, जो हमारा कंप्रेसर होता है, कंप्रेसर के अंदर दो वाइंडिंग किया जाता है, एक तो रनिंग वाइंडिंग और दूसरा तो स्टार्टिंग वाइंडिंग। अब जो हमारा वाइंडिंग है, इन दोनों के एक एक सिरे को हम क्या करते हैं, जो हमारा कॉमन टर्मिनल है उसमें कनेक्ट कर देते हैं और दूसरे को, दो सिरे को रनिंग पे और एक को स्टार्टिंग पे कनेक्ट कर देते हैं। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे जो आपको मालूम करना है कि कौन सा टर्मिनल हमारा किस लिए, यानी कि कौन सा कॉमन, कौन सा स्टार्टिंग और कौन सा रनिंग है। तो उसके लिए आपको मल्टीमीटर का उपयोग करना पड़ेगा। अब जो आपका मल्टीमीटर है उसका रेजिस्टेंस पोजीशन पे सेलेक्ट कर लीजिएगा और सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है कि हर एक टर्मिनल पे रेजिस्टेंस को मेजर करना है और उसको नोट कर लेना है। और जब भी आप रेजिस्टेंस को मेजर कर लेंगे, यानी कि तीनों टर्मिनल पे रेजिस्टेंस को मेजर कर लेंगे, तो उनके बाद आपको देखिएगा कि जो आपका एक रेजिस्टेंस है वह कम आया है और दूसरा रेजिस्टेंस उससे थोड़ा ज़्यादा आया है और तीसरा रेजिस्टेंस उन दोनों के टोटल में आया है। यानी कि जिस वाइंडिंग में सबसे ज़्यादा आया है वो रनिंग वाइंडिंग है, उससे कम जो है वो स्टार्टिंग वाइंडिंग है और उससे कम जो है वो कॉमन वाइंडिंग है। इससे हमें पता चल गया कि कौन सा रनिंग वाइंडिंग, कौन सा स्टार्टिंग वाइंडिंग और कौन सा कॉमन वाइंडिंग है। अब दोस्तों, इसे हम समझेंगे किस तरह से वायरिंग करेंगे। तो दोस्तों, अब न्यूट्रल का वायरिंग करते हैं कंप्रेसर के लिए। तो देखिए दोस्तों, जो बल्ब में गया है न्यूट्रल, उसी से हम लूप करके देंगे ओएलपी में। ओएलपी में देने के बाद ही जाएगा हमारा कॉमन में, और न्यूट्रल कॉमन में ही दिया जाता है। यानी कि जिस वाइंडिंग में सबसे ज़्यादा आया है वो रनिंग वाइंडिंग है, उससे कम जो है वो स्टार्टिंग वाइंडिंग है और उससे कम जो है वो कॉमन वाइंडिंग है। इससे हमें पता चल गया कि कौन सा रनिंग वाइंडिंग, कौन सा स्टार्टिंग वाइंडिंग और कौन सा कॉमन वाइंडिंग है। अब दोस्तों, इसे हम समझेंगे किस तरह से वायरिंग करेंगे। जो हमारा कंप्रेसर है इसको हम न्यूट्रल सप्लाई देना है। न्यूट्रल सप्लाई इस कॉमन टर्मिनल पे देते हैं, ठीक है दोस्तों। याद रखिएगा, कॉमन टर्मिनल पे न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई हम डायरेक्ट नहीं दे सकते हैं। इसके बीच में ओएलपी यूज किया जाता है, यानी कि जो हमारा प्रोटेक्शन है कंप्रेसर के लिए उसको हम यूज कर लेते हैं। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा ओएलपी है उसके लिए टर्मिनल पे कनेक्ट कर देते हैं। अब यहाँ पे जो हमारा ओएलपी है, दूसरा टर्मिनल है, इसको ले जाके हम कॉमन टर्मिनल पर कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे कनेक्ट करने के इसके बाद हम डायरेक्टली कॉमन टर्मिनल पे कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे एक वायर को कनेक्ट कर के ले जाता हूँ और कॉमन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा कंप्रेसर है, इस कंप्रेसर को हम फेज सप्लाई देना है। और फेज सप्लाई देने के लिए क्या करते हैं हम दोस्तों, जो हमारा प्लग टॉप है इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा थर्मोस्टेट है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देते हैं। दोस्तों, यहाँ से पे कनेक्शन मैंने आपके बीच में से करके दिखाया हूँ, लेकिन हम यहाँ क्या करते हैं कि यहाँ से एक वायर को लूप करके इस थर्मोस्टेट से पावर सप्लाई दे देते हैं, ठीक है दोस्तों। अब ये जो हमारा थर्मोस्टेट है, इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को सप्लाई दी जाएगी, वहाँ से इस रिले में चली जाएगी। लेकिन इस रिले में 3 टर्मिनल है, तो यहाँ पे हम कनेक्शन कहाँ पे करें। तो दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा रिले होता है इसमें टर्मिनल का नाम लिखा होता है। जैसे कि एक पे लिखा होगा कि कॉमन टर्मिनल, तो एक पे लिखा होगा स्टार्टिंग, तो दूसरा पे लिखा होगा रनिंग। जो हमारा रिले है उसका जो डमी टर्मिनल है उसमें हम पावर सप्लाई थर्मोस्टेट के द्वारा दे देते हैं। तो यहाँ में से एक वायर को कनेक्ट करके हम थर्मोस्टेट के डमी टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। तो आप यहाँ पे मान लेते हैं कि ये जो हमारा टर्मिनल है ये हमारा स्टार्टिंग के लिए है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, तो यहीं में से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और स्टार्टिंग वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद ये जो हमारा रनिंग वाली टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और रनिंग वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है।
दोस्तों दोस्तों देखिए, ये जो हमारा प्लग टॉप है, इस प्लग टॉप में से मोटा वाला पिन है, इसमें इस पिन से हम क्या करते हैं कि एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और इसको ले जाके हम जो कंप्रेसर है उसके बॉडी में के साथ कनेक्ट कर देंगे, जिससे हमारा बेनिफिट होता है ये है कि हमारा कंप्रेसर में किसी प्रकार से के पावर सप्लाई आने से हमें शॉक नहीं लगेगा। दोस्तों ये हमारा फ्रिज का वायरिंग कंप्लीट हो चुका है। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।